ए लड़की क्या सो रही है, चल खेत पर। कहाँ गए ये ले लुक्का बेटा पिज्जा बर्गर और स्कूल चला जा। जिए माँ आजा मुन्नी, तू भी स्कूल चलेगी क्या? नहीं नहीं, मुझे मम्मी मारेगी। करे दिन अरे मुन्नी, ये घास गायों को डाला। जिए माँ तेरे बिन काश मेरी सगी माँ जिंदा होती, मैं भी स्कूल जाती। सब दिन क्या खाती रहती है, चल हम लोगों के पैर दबा। ना सुना है चल अब दूर हट, हम लोग मार्केट जाके आते हैं। मुन्नी ये ले, मेरे जूते धो दे। दुनिया में माँ की लुक्का लुक्का, तेरे मम्मी पापा का एक्सीडेंट हो गया। इनको इमरजेंसी 10 लीटर खून चाहिए। मैं नहीं दूंगा कोई खून वून, मैं तो खेलने जा रहा हूँ। डॉक्टर साहब, आप मेरा खून ले लीजिए। इस प्यारी बिटिया के लिए वीडियो को लाइक करें।